हेलो गाइस, मैं हूं सूरज और आप सभी का स्वागत है जी के लाइफस्टाइल के चैनल पर। तो गाइस, बहुत दिनों के बाद मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूं, जिस पे आज मैं करने वाला हूं नाइक इपिक रेट फ्लाइकनिट शूज़ का, जो कि मैंने शॉपक्लूज से बाय किया था और इसका प्राइस मुझे लगभग 1605 रुपये पड़ा है। और बात करते हैं इसकी क्वालिटी की, तो इसकी क्वालिटी मुझे बहुत ही पसंद आई। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने इस बॉक्स को पहले से अनबॉक्स किया हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूँ इस पर मुझे क्या मिला। तो इस पर मुझे कुछ भी नहीं मिला, सिर्फ बॉक्स मिला है और शूज़। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का बॉक्स है और यहाँ पे लिखा हुआ है इसका साइज और इसका नाम, जो कि आपको दिख रहा है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं शूज़ कैसा है। और बात करते हैं इसकी क्वालिटी की, तो मुझे इसकी क्वालिटी बहुत ही पसंद आई है। और अगर आप एक स्पोर्ट्समैन हो तो आपको इसमें रनिंग या जिम के लिए बहुत ही हेल्पफुल शूज़ है, तो आप इसको ले सकते हैं।